हेलो दोस्तों, आज एक और नई वीडियो लेकर आ गया हूँ। आप देख रहे हो अमर सिंह ब्लॉग। यार कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग ठीक होंगे, भले चंगे होंगे और टिप टॉप होंगे। तो फाइनली आज सुबह एक गुड न्यूज आ चुकी है। सुबह 8 बजे जब मैंने यूट्यूब एप्लीकेशन ओपन करी अपनी, तो मैंने देखा इश्क पूरा सॉन्ग आ चुका है बब्बू मान जी का, जिसके लिए मैं बहुत देर से वेट कर रहा था। जब इसकी छोटी सी स्टोरी डाली थी बब्बू मान जी ने कि मैं इश्क पूरे दा राजा तू हुस्न पूरे दी रानी, तो वो जो छोटी सी स्टोरी डाली थी, उसके बाद ये प्रोमो जब आया वो भी काफी हिट रहा था। उसके बाद से मैं सॉन्ग का काफी देर से वेट कर रहा था और उम्मीद करता हूँ कि आप लोग भी वेट कर रहे होंगे, क्योंकि बब्बू मान फैन आर्मी मुझे पता है कि कितनी जल्दी जो है वो मतलब चाहती है कि बब्बू मान जी का सॉन्ग आए और वो फटाफट जो है वायरल कर देती है, एकदम ऐसा जो है रिएक्शन देती है बब्बू मान फैन आर्मी। तो आज वो फाइनली वेट खत्म हो चुका है। बब्बू मान जी का जो सॉन्ग है इश्क पूरा, आज हम उसके ऊपर रिएक्शन देने वाले हैं। और जैसा कि अभी मैं आपको बता पा रहा हूँ कि बब्बू मान जी का जो इश्क पूरा वर्जन 1, उसके ऊपर हम रिएक्शन करने वाले हैं। साउंड ऑफ 70s मैंने अभी तक सुना नहीं है, सिर्फ और सिर्फ प्रोमो एंड छोटी मोटी रील्स के जो सुना था, और 4 घंटे हो चुके हैं इसको। तो मैं काफी एक्साइटेड हूँ, उम्मीद करता हूँ आप लोग भी एक्साइटेड होंगे। तो यार वीडियो को अगर आपको पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड अपने दोस्तों तक शेयर कर देना। जिनको अभी तक पता नहीं है कि इश्क पूरा सॉन्ग आ चुका है, उन तक वीडियो शेयर कर देना यार, ताकि वो लोग भी इंजॉय कर सके एंड हमारी यूट्यूब फैमिली और ज्यादा ग्रो करे और मेरा चैनल थोड़ा सा एक बड़ी फैमिली के साथ जुड़ सके। फिलहाल अभी जो ये सॉन्ग है ये बब्बू मान जी का ऑफिशियल यूट्यूब चैनल, जिसका लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, और स्पॉटिफाई पे अवेलेबल है। तो यार सॉन्ग को सुनो और एंजॉय करो इश्क पूरा। तो यार बिना किसी देरी के जल्दी से शुरू करते हैं बब्बू मान जी का सॉन्ग इश्क पूरा। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को पसंद आएगा। आ जाओ फिर बब्बू मान जी के स्टाइल पे, बट टू वन चक। लॉकडाउन दे दिन नी बल्लिए ते पिंडे मेरा डेरा, आके देख कबूतर मेरे पाजा नखरो फेरा। कबूतर दिखा रहे हैं मेरी सोचते मेरा कबूतर दो में कट्ठे उड़दे, आजा दिखावा तैनू किदां वेजिटेबल गुड दे। फार्मिंग की बातें हो रही है। राज महादेवाग दखावा रुखा नू लगन मखाने, आजा इश्क पूरे विच सुनिए मैं किस दीक दे गाने। किकरा लगियां ने आप बह के तुके पोरांगे, तू अपना शेर ले आ जट्टिए नी आप बकरी बना के तोरांगे। तू अपना शेर ले आ जट्टिए नी आप बकरी बना के तोरांगे। तू अपना शेर ले आ जट्टिए नी आप बकरी बना के तोरांगे। जीरी हुण विकणों हट गई, दर्द नू बह के गुनागे। 4 खेत मक्की दे कर ले बह के कुकड़ियां पुनागे। कुकड़ियां मतलब कौन? कणक जीरी हुण विकणों हट गई, दर्द नू बह के गुनागे। 4 खेत मक्की दे कर ले बह के कुकड़ियां पुनागे। बदल में तू बिजली रल के गेत विच कोरांगे। तू अपना शेर ले आ जट्टिए नी आप बकरी बना के तोरांगे। तू अपना शेर ले आ जट्टिए नी आप बकरी बना के तोरांगे।
जाएगी तू लाके नी जितन चकणों फोन हट गया मर जाएगी कुछ खा के नी शौक मेरे में तेरे है जट्टिए तर जाएगी तू लाके नी जितन चकणों फोन हट गया मर जाएगी कुछ खा के नी तेरे ते मेरे हत्था दियां बैकेली का जोड़ागे क्या बात है तू अपना शेर ले आ जट्टिए नी आप बकरी बना के तोरांगे तू अपना शेर ले आ जट्टिए नी आप बकरी बना के तोरांगे तू अपना शेर ले आ जट्टिए नी आप बकरी बना के तोरांगे यार अभी तक बहुत प्यारा जा रहा है बहुत स्मूथ जा रहा है एकदम ऐसा आप सफर कर रहे हो इस सॉन्ग में ऐसा एक फील आ रहा है मतलब बहुत प्यारा बहुत दारू वाले गीतां उत्ते लग गई पाबंदी नारे नी खुल पीने दी पी के मोटर ते मारूंगा ललकारे नी दारू वाले गानों पे बैन लग दारू वाले गीतां उत्ते लग गई पाबंदी नारे नी खुल पीने दी पी के मोटर ते मारूंगा ललकारे नी करते तितर बटेरे हमाना बैग कड्डियां मोड़ांगे क्या बात है तू अपना शेर ले आ जट्टिए नी आप बकरी बना के तोरांगे तू अपना शेर ले आ जट्टिए नी आप बकरी बना के तोरांगे तू अपना शेर ले आ जट्टिए नी आप बकरी बना के तोरांगे ओके तो फाइनली जो सफर था वो खत्म हुआ हाँ सॉन्ग जैसे मैंने बीच बीच में आपको बोला कि एक ये बहुत प्यारा सा ऐसा मध्यम सा आपको लेके जाएगा अपने साथ साथ धीरे धीरे आप इसके अंदर खो जाएंगे और मेरे को मोर ओवर एक ऐसा लगा कि या तो मैं किसी पंजाब के हर एक खेत में बैठ के ही गाना सुन रहा हूँ या फिर मैं कोई मतलब पंजाब की रोड हो या सड़क हो कुछ ऐसा रास्ता हो तो उसके ऊपर बंदा निकले कुछ ड्राइव करता हो और लंबे रूट पे निकले तो ऐसा चल रहा हो ये जो सुनते सुनते कब सफर खत्म हो जाए कोई पता नहीं लगे मेरे को सॉन्ग में बहुत प्यारी मतलब ऐसा लगा कि जो मेलोडीज हैं जो बब्बू मान जी के लिरिक्स है जो लॉकडाउन की इन्होंने बातें करी बेसिकली अभी जैसे रिसेंट मैं देख रहा हूँ कि कुछ टाइम पहले जैसे जो अदब पंजाबी भी आया था उसके बाद जो है दूसरा वर्जन भी आया उसका और काफी सारे सॉन्ग्स जो है वो बब्बू मान जी ने लॉकडाउन में अपने जो है घर खंड मानपुरा रहकर तो जो है वहां पर रहकर उन्होंने जो है सॉन्ग्स को काफी लिखा है और वो दिखा भी कि खेत वगैरह की बातें हो रही है तेरे को मैं वेजिटेबल कुटना सिखाऊंगा मुझे फार्मिंग की बात हो रही थी बेसिकली कि हाँ जो घर में खेत में ही लोग अपने वेजिटेबल्स को लगा लेते हैं सब्जियां लगा लेते हैं तो उसकी बात हो रही थी मैं तेरे को सिखाऊंगा तू अपना शेर ले आ जाती है नहीं अपना बकरी बना के तोड़ांगे तो बहुत डिसेंट सा था सॉन्ग और मुझे बहुत पसंद आया आप लोगों को भी पसंद आएगा उम्मीद करता हूँ और बब्बू मान जी की आवाज के बारे में क्या कहूँ यार मतलब ये आवाज सुन के तो एकदम ऐसा लगता है कि गूज़बम्स आ रहे हैं रोम एकदम शांति में हो रहा है तो वो आवाज यार फैन हूँ मैं उनका एंड जो मैंने जो है इसका जो मोहम्मद सिद्दीक वाला जो प्रोमो आया हुआ था उसके ऊपर भी मैंने सुना तो मोहम्मद सिद्दीक जी की आवाज भी बहुत ही कमाल एकदम मतलब जो दो लेजेंड मिलके कर सकते हैं यार वो एक फिर मतलब एक धमाकेदार ही सॉन्ग निकलेगा एक ब्लॉकबस्टर सॉन्ग निकलेगा एक बेस्ट टॉप हिट सॉन्ग निकलेगा तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को भी ये सॉन्ग पसंद आया होगा और इसी के साथ साथ ये वीडियो भी पसंद आएगा तो यार प्लीज इस वीडियो को शेयर कर दो इस वीडियो को लाइक कर दो चैनल को मेरे सब्सक्राइब कर दो थोड़ा सा और बड़ा यूट्यूब फैमिली हमारी बन जाए और मैं चाहता हूँ कि आप जो है बब्बू मान जी का जो ओरिजिनल सॉन्ग है वो डिस्क्रिप्शन में लिंक है उसका
तो वहां से जाके उसे सुने, वहां पर भी लाइक दे। गाना अपने को ट्रेंडिंग पे लेकर आने का है और जल्द से जल्द जो है इस पूरा ट्रेंडिंग पर आ जाए, मेरी यही दुआ है, और ये बेस्ट टॉप हिट जाए। तो इसी के साथ साथ मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। आप देख रहे थे अमर सिंह ब्लॉग और उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग। शेर लिया जट्टिए नी आप बकरी बना